नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक कश्यप और आप देख रहे हैं मेरे चैनल क्रेजी वीडियोस वो हिस्ट्री। आज मैं आपको एक और सवाल के बारे में जो बहुत लोगों ने मुझसे पूछा है उसका जवाब देना चाहता हूँ। कंपैरिजन करना चाहता हूँ। बेसिकली एक अजीब सा सवाल है जो शायद टेक्निकल से ही रिलेटेड है, लेकिन वॉशिंग मशीन के बारे में। अब मैं तो कपड़े धोता नहीं, मेरे घर पे मेरी मम्मी कपड़े धोती है, लेकिन मेरे को पता है जो थोड़ा बहुत मैं आपको जरूर शेयर करूंगा इसके बारे में। क्वेश्चन ये है कि सेमी ऑटोमेटिक मशीन जो है वो बेटर है या फिर फुली ऑटोमेटिक। तो थोड़ा सा इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं। मैं कहता हूं अगर आप यूज करना सही तरीके से जानते हैं सेमी ऑटोमेटिक मशीन को, तो सेमी ऑटोमेटिक जो है वो आपके लिए थोड़ी सी बेटर है। लेकिन अगर आपको मतलब आप अफोर्ड कर सकते हैं फुली ऑटोमेटिक, तो मैं फुली ऑटोमेटिक को मैं 1 पॉइंट ज्यादा दूंगा, यानी सेमी ऑटोमेटिक को मैं 8 पॉइंट देता हूं तो 9 पॉइंट दूंगा फुली ऑटोमेटिक को। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अगर आप एक सेमी ऑटोमेटिक मशीन लेते हैं, वॉशिंग मशीन आप लेते हैं, तो उसमें क्या होता है, इसमें आपको सारा काम खुद ही करना पड़ता है। यानी आपने पानी डाला, कपड़े भी डाले, ठीक है। जब कपड़े धुलेंगे तो उसको निकाल के ड्रायर के अंदर डालना है, फिर आपको दूसरे कपड़े लोड करने हैं। तो इसमें क्या है, ठंड के टाइम में बड़ा दिक्कत होती है कि भैया ठंडे पानी में कौन हाथ डाले, या कभी गलती से उबलता पानी इसमें डाल दिया और उसमें हाथ डाल दिया तो इसलिए क्या है कि कई लोग क्या करते हैं, बहुत लोग मैंने देखा भी है, हालांकि हम भी पहले यही करते थे, लेकिन मैंने समझाया अपने घर वालों को ये मत कीजिए। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है सेमी ऑटोमेटिक मशीन में, लोग क्या करते हैं, पानी भर के कपड़े डाले, वॉश करने के बाद वो पानी उसी के अंदर रख देते हैं। उसके बाद कपड़े निकालने के बाद ड्रायर में डाल दिए, बिल्कुल ओके। सेकेंड लॉट भी उसी गंदे पानी के अंदर डाल देते हैं और दोबारा से घुमा देते हैं। बड़ा अजीब सा है, क्यों मेरे को पता नहीं है। इससे अच्छा उस पानी को निकालो, दूसरा भरो और दोबारा से कपड़े लोड करो, या फिर एक बार में कपड़े धो तो ज्यादा बेटर है। क्योंकि मैंने कई लोगों को देखा है, जैसे 2 लॉट लगाने हैं कपड़ों के, मतलब 2 बार आपको कपड़े धोने हैं एक बार में। तो पहले आपने कपड़े उठाए, डालने के बाद पानी भरा, पानी भरने के बाद जो फर्स्ट पानी है जब वो गंदा हो जाता है, अच्छी तरह से मैला हो जाता है, एकदम बढ़िया काला जब हो जाता है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या करते हैं, उसमें से ही कपड़े निकाल के ड्रायर में डाल देते हैं। और उसके बाद जो अच्छे पुराने मतलब अच्छे नए कपड़े पुराने कपड़े जो मिक्सअप है उनको उठाते हैं और सीधा उस काले पानी के अंदर डुबो देते हैं। डुबोने के बाद उसको क्या करते हैं, धो देते हैं। तो मैं सोचता हूँ यार कपड़े धुले हैं या गंदे हुए हैं, मेरे को समझ नहीं आया। क्योंकि गंदे पानी के अंदर कपड़े धोना, जो पुराने कपड़े में से जर्म्स वगैरह निकले थे वो उन कपड़ों में भी तो जा सकते हैं। तो सेमी ऑटोमेटिक अगर आप यूज करते हैं तो प्लीज पानी चेंज करके इसको यूज कीजिए, अगर आप सेकंड टाइम कपड़े धोना चाहते हैं तो एक ही दिन में। वरना हर रोज वॉशिंग मशीन लगाइए, थोड़े थोड़े कपड़े धोइए, कोई परेशानी नहीं है। सबसे बड़ा फायदा होता है सेमी ऑटोमेटिक का कॉस्ट इफेक्टिव। ये मार्केट में 8,000 से लेकर 11-12,000 तक अवेलेबल होती है। फुली ऑटोमेटिक जो होती हैं, अब उसकी बात करते हैं, वो थोड़ा सा मेरे को बहुत बढ़िया लगता है, क्योंकि उसमें सबसे बढ़िया होता है आराम का मतलब कपड़े डाले, 2 बटन दबाए, सारा काम वो करेगी फुली ऑटोमेटिक मशीन। पानी भी खुद ही लेगी, कपड़े भी धोएगी, कपड़े को ड्राई भी करेगी और चिल्लाती रहेगी, धुले कपड़े आ जाओ, ठीक है ना। इसका मतलब आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। ठंड में सबसे बढ़िया अपने हाथों को आराम मिलता है, कुछ नहीं करना होता, बस कपड़े डाले, 1 बटन दबाया, कपड़े धुलेंगे भी, रिंस भी होंगे, रिंस होने के बाद उसके बाद सूखेंगे भी, सूख के आपके पास निकल के आएंगे। हाँ, सुखाना आपको पड़ेगा, वो वॉशिंग मशीन नहीं करती, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन वॉशिंग मशीन में प्रॉब्लम क्या आती है, फुली ऑटोमेटिक जो है वो अगर आप अच्छी कंपनी की लेंगे तो उसमें 2 चीजें अवेलेबल होती है, टॉप लोड और फ्रंट लोड। फ्रंट लोड में जो कपड़े होते हैं, फ्रंट लोड में बहुत अच्छी तरह से धुलते हैं, मैंने सुना है, मेरा ओपिनियन है ऐसा। आजकल अच्छी है फ्रंट लोड वाली, लेकिन टॉप लोड में क्या होता है, टॉप लोड में कपड़े जो होते हैं वो अच्छी तरह से नहीं धुल पाते। वो मतलब सेमी ऑटोमेटिक की तरह होगी, बस उसमें उसको ऑटोमेटिक बना दिया, ठीक है। अगर आप एक अच्छी वॉशिंग मशीन लाना चाहते हैं तो टॉप लोड वाली ना लेके फ्रंट लोड वाली लीजिए। कपड़े उसमें राउंड घूमते हैं और अच्छी तरह से उनकी धुलाई हो जाती है। और अगर आप वैसे लेते हैं टॉप लोड वाली तो उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। और सबसे बड़े, लेकिन इन दोनों में एक फायदा होता है जो हर वॉशिंग मशीन बेचने वाला कहता है जी, फ्रंट लोड में आप बीच में कपड़े नहीं डाल सकते और टॉप लोड में आप बीच में कपड़े डाल सकते हैं अगर आपको कपड़े ऐड करने हो तो। मैंने उससे पूछा कि मैंने कपड़े एक बार डाल दिए उसको धोने के लिए, तो मैं एक बार में सारे कपड़े डालूंगा ना, ये थोड़ी ना आधे कपड़े डालूंगा, उसके बाद जब वो आधे धुल जाएंगे फिर और डालूंगा, ऐसा तो मैं करूँगा नहीं। तो उसके हिसाब से देखा जाए
तो फ्रंट लोड ज़्यादा अच्छी होती है अगर आप फुली ऑटोमेटिक में जाए। उसमें आराम भी बहुत होता है, कपड़े भी अच्छी तरह से सूखते हैं। और इवन मैंने तो मेरे पास फ्रंट लोड नहीं है, मेरे पास टॉप लोड है। टॉप लोड में क्या है, मैंने कपड़े धो दिए, कपड़े धोने के बाद जो है जब मैं उसको निकालता हूँ तो वो इतने अच्छे सूख जाते हैं कि मैं उसको इजीली पहन भी सकता हूँ। लेकिन सेमी ऑटोमेटिक में ऐसा नहीं होता। सेमी ऑटोमेटिक में जो है थोड़ा बहुत जो है गीले रह जाते हैं कपड़े, लेकिन उसमें फुली ऑटोमेटिक में एकदम चकाचक सूख के निकलते हैं। आप उसको निकालिए और डायरेक्ट पहन भी सकते हैं गर्मियों में। सर्दियों में ऐसा मत कीजिएगा, ठंड चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत हल्का सा गीलापन रह जाता है। सेमी ऑटोमेटिक में जो है ज़्यादा गीलापन रहता है, मतलब वो ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं सूखते। तो जो है फ्रंट जो अभी बाकी वॉशिंग मशीन है आपकी ऑटोमेटिक, वो अच्छी तरह से कपड़े को धुलाई भी अच्छी तरह से करती है और सुखाती भी अच्छी तरह से। तो ज़्यादातर अगर आप सेमी ऑटोमेटिक यूज़ करते हैं क्योंकि वो इजीली सस्ती आती है, तो प्लीज़ उसका जो पानी है वो आप चेंज करते रहिए हर बार, ताकि उससे क्या हो, ये ना हो कि पुराने वाले कपड़ों के जर्म्स दूसरे वाले कपड़ों में एंटर हो जाए। इसको कपड़े धोना नहीं, गंदा करना ही कहते हैं मेरे ओपिनियन से। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और वॉशिंग मशीन से रिलेटेड कोई भी कमेंट हो तो प्लीज़ उसको पूछिए कमेंट बॉक्स में, और साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।